उमेदवार राजेश पाटील असतील आणि जे स्थानिक प्रश्न आहेत ते शेतकऱ्यांचे असतील मच्छीमारांचे असतील आदिवासी बांधवांचे असतील किंवा नागरी विभागातले असतील मै प्रवास अमुक तमुक या सगळ्या गोष्टी घेऊन आपण लढणार आता फेरी भाईंदर टू वसई तालुक्याली लवकरच आम्ही नारंगी टू सफाळा अशी चालू करू पाईपलाईनमध्ये मध्ये फक्त फ्लोटिंग ड्युटी करायची तिला दोन तीन महिन्यात होईल आणि आजबरोबर जे काही आमचे सगळ्या समाजाचे प्रश्न त्यांना प्राधान्य दिलं जाईल येतील ना आता आज गॅस पाईप झालं त्या हिशोबाने ते पण वाढत जातील सगळं मला जे समर्थन देतील त्यांचं सगळ्यांचं स्वागत आहे मला जे कोणी समर्थन देतील त्या सगळ्यांचं स्वागत आहे मला एलर्जी कोणाचीही नाही त्याने काय बोललो जे समर्थन देतील बोलू ना परत परत बोलू

पत्रकार आए थे जब हमारे छह सात उम्मीदवार जो थे आए थे भाई आप तो सबको साथ में लेके बैठे थे सबका सुन के लेता हूँ मैं हमारे जो सीनियर कार्यकर्ता है जो इच्छुक थे वो लास्ट का डिसीजन मेरा रहता लेकिन सुन के लेना लोकशाही में हमारे इधर की है रहेंगे। कार्यकर्ता कार्यकर्ता रहेगा। रहेगा। राजेंद्र से कार्य मैं हर इलेक्शन में उम्मीदवार उतारता हूँ मेरा नाराजगी का सवाल किधर उनके पार्टी ने क्या करने का वो उनके पार्टी का डिसीजन है किसी पे नाराजगी इसलिए उम्मीदवार वो धंधा नहीं करते अपना उम्मीदवार चुन के संसद में भेजना है इसलिए मरा गया दिखते ना भी जो लोकशाही पे भरोसा रखता है संविधान पे भरोसा रखता है उनकी सरगम रहेंगे थैंक यू आपका एक सवाल है कि क्या कारण था कि स्टैंडिंग एक मिलने को ही कैंडिडेट बनाया गया एक कुछ का प्लस पॉइंट तो यंग है और एम एल होने की वजह से हर जगह पे घूम रहे थे तो उनका लोक संपर्क कंपेरेटिवली ज़्यादा था मतलब आज 11-12 लाख वोट ये अपने वसी के तीन कॉन्स्टिट्यूंसी में है इक्कीस लाख में से तो उधर उनका टच मतलब नया उम्मीदवार लोगों को पहचान करके देना उससे अच्छा इनको लोग पहचानते सबको मालूम है राजेश पाटिल क्या है उनका एप्रोच लास्ट साढ़े चार साल में देखा है लोगों ने हमारी ओके थैंक यू